أعوذ بالله من الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرصا وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: حسين مني وأنا من الحسين. یہ مشہور حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین ہوں. اس میں دو چیزوں کی وضاحت کی گئی ہے. پہلا یہ تو حسین منی، حسین مجھ سے اور میں حسین سے ہوں. تو پہلے جو شعبہ ہے، پہلے اس میں حسین منی میں ذات حسین علیہ السلام کی بلندی بتا دی گئی کہ حسین کون ہے، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. تو یہ جو بلندی ہے ذات یہاں پہ بتائی ہوئی ہے، اس کے بعد جو ہے تو انا من الحسین، یہاں کردار حسین ہوتا ہے. یہ دو چیزیں، یہ ایک ہی حدیث میں دو چیزیں، ایک طرف ذات حسین کتنی بلند ہے، اس کے بعد کردار حسین کتنا بلند ہے. اس میں یہ اس حدیث کے دونوں حصے، اس میں دونوں امام صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں پہلو اس میں اجاگر کر دیے گئے. اب ہم دیکھیں گے کہ امام صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد کا کیا وطیرہ رہا ہے. تو جب دیکھیں گے کہ بھئی یہ جیسا مولا کائنات نے یہ جذبات پہ قابو پا لینے والے، جذبات پہ نہیں آ کے بلکہ اطاعت میں، اور اپنے جو اصحاب یا اپنے ساتھی بھی اسی طریقے کے یہ رکھتے تھے. جیسا مولا کائنات حضرت مالک اشتر کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ جیسا میں رسول کے لیے تھا ویسا میرے لیے مالک اشتر ہے. وجہ کیا تھی؟ مالک اشتر جذبات پہ ایسے قابو پا سکتے کہ وہ اطاعت جذبات کو ختم کر کے اطاعت کی طرف. آپ جنگ صفین میں اس پوزیشن میں تھے کہ اب جا کر اپنے دشمن کو مار دیتے، دشمن ختم ہو جاتا. اور یہاں پہ جوادی صاحب نے ایک بات کہی کہ اگر وہاں میں بھی ہوتا تو میں بولتا تھا نہیں، آج تو مولا کے دشمن کو میں مار کے رہوں گا، چاہے مولا اگر نہیں بھی بولے تو پھر جا کے معافی مانگ لو. مگر اس قدر طاقت والا، اس قدر بہادر جو کہ ابھی مار سکتا تھا، وہ رک گیا. اور کیونکہ مولا کا حکم گیا کہ مالک رک جاؤ. اب یہاں یہ بات یہ ہو جاتی ہے ایک واضح ہے کہ کیسا جو ہے تو اصل میں یہاں پہ بہادری ہنر نہیں، بہادری اطاعت کے ساتھ ہو تو وہ ہنر. بہادری خالی بہادری اس کو مار دیا اس کو مار دیا، بہادر تو کہلائے گا مگر مالک اشتر نہیں بن سکتا. مالک اشتر وہی بن سکتا ہے جو کہ بہادری کے ساتھ اس کو اطاعت بھی. اب آج جو ہے تو محرم کی پہلی تاریخ ہے اور ذکر حسین اور امام صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کا ذکر ہونا چاہیے. تو حضرت مسلم کے بارے میں ہم بتاتے ہیں، حضرت مسلم کے بارے میں بھی امام صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ میرا بھائی کا بیٹا، میرا بھائی ہے، میرے چچا کا بیٹا، میرا بھائی اور میرا معتمد، میں کوفہ والوں کی طرف بھیج رہا ہوں. اب یہاں مورخ جو بیان کرتے ہیں بعض وقت وہ معرفت کی کمی کی وجہ سے دو باتیں روایت کی ہیں، جس پہ جوادی صاحب نے کہا کہ یہ لوگ جو کہ معرفت نہیں رکھتے، جبکہ امام حسین علیہ السلام نے ان کو معتمد کہا، جس طرح کے رسول کے لیے مالک حضرت علی تھے اور حضرت علی علیہ السلام کے لیے جیسے مالک اشتر تھے، اسی طریقے سے امام حسین علیہ السلام کے لیے مسلم ابن عقیل.
ये जब जा रहे तो मौर्य क्या लिखता है यहाँ पर, दो गलत रिवायतें कर दी है। पहले ये कि जब हजरत मुस्लिम रवाना हुए, उनके साथ कुछ लोग रवाना हुए, और वो लोग रास्ते में जो है उनमें से इंतकाल कर गए, मर गए। तो उन्होंने लिखा कि भाई ये मुझे ये फाले बद मालूम होता है, आप जो है तो ये इससे रुक जाइए, फाले आइंदा जो तो कुछ ना कुछ गलत बात। यहाँ पे जवादी साहब ने ये बताया कि वो कभी ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि शरीयत में फाले नेक है मगर फाले बद नहीं। और आप जो है तो एक मोहतमद की तरह से जा रहे थे, वो अपनी राय अपनी बात नहीं बत, अगर उनको कुछ इस तरह से अपनी राय बताना रहती तो पहले ही बता देते कि मैं अकेला कैसा जाऊं, मैं ये कैसा करूं, वैसा करूं। आपने हुक्म दिया, आप निकल गए, और उनको ऐसा वाकया मर भी जाते साथी, तो उन्होंने इस तरह से ये फाले बद है ये नहीं बता सकते। दूसरी रिवायत जो तो मौरखों ने लिखी कि भाई जब एक हासिद आया और मालूम हुआ कि भाई हजरत मुस्लिम शहीद कर दिए गए, तो फरजंदा ने अखिल आए आपके पास और फरमाया कि अब तो हमको इंतकाम है, उन्हें मुस्लिम लेना है, हम अब कूफा जाएंगे। तो इमाम हुसैन सलाम ने भी उनकी तारीफ की, ज्यादा खैर दे चलो हम कूफे का इरादा है, हालांकि आप कूफे गए भी नहीं। और अब यहाँ पे मौरख ने यहाँ पे भी जो गलती की, वहां हजरत मुस्लिम की जो तो एतमाद के बारे में जो इज्जत पहुंचाने की कोशिश की, यहाँ पर वाकई करबला को हाँ खून इंतखा में मुस्लिम में तब्दील करने की कोशिश, वाकई करबला पूरा एक मकसद के साथ चल रहा था, उसमें हजरत मुस्लिम की अगर शहादत भी हुई तो वो जज्बात नाखिल के फर्जंदों में हो सकते हैं, ना हुसैन के किसी साथी में जाके इंतकाम लेने के लिए। आपको तो एक मिशन को आप जा रहे थे, इसलिए दो गलत रिवायतें और वो रिवायतों को बाज़ाब्ता वो वाकये के साथ हजरत मुस्लिम अलैहिस्सलाम के यानी जब तस्किरा करते तो ये दो रिवायतें मौरिख लिख देते। एक पहली रिवायत की है वो रास्ते में जो है कुछ लोग मर गए तो आपने बोले कि फाले बद है, और दूसरी बात जो है तो ये हजरत अखिल की फर्जंदों ने बोले कि हम इंतकाम लें। अगर इंतकाम लेने और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम राजी हो जाते तो कभी कूफे की तरफ गए बगैर रहते नहीं थे, मगर वो मकसद ही नहीं था आपको, आपको हजरत मुस्लिम के खून का बदला लेना नहीं था बल्कि इस्लाम के तहफ्फुज़ के लिए निकले थे। यहाँ भी जो है तो मारिफत की कमी हो जाती है तो ऐसे ही हरकतें होती। यहाँ पर शरीयत में हमेशा कानून इलाही पे चलना है, और कानून इलाही पे चलने का ही आपने सब कुछ रास्ता बताया। इतने बहादुर इतने पुर एतमाद हजरत मुस्लिम के किरदार को भी जो तो बुलंद करने के बजाय घटाने की कोशिश मौरख करता है। मौरख अपने जहन के लिहाज से अपनी शख्सियत के लिहाज से सोच दिया, सोचा और वो लिखा, और बाद लोग नाफहम लोग जो है तो उसको दोहरा भी दे दिया। अब आपको बताएंगे कि हजरत मुस्लिम अलैहिस्सलाम अपनी बहादुरी और शुजात और इताअत सबका जो मुजाहरा कूफे में किस तरह है कि कूफे में सब लोग चले गए, आप जब नमाज से फारिग हुए तो कोई साथी ना बचा, अकेले अकेले एक औरत के घर में पना लिए, वो भी उसके ऊपर जब लोग आने लग गए तो उसके घर से निकले, और आप अकेले हैं। और इब्ने ज़ियाद ने कितनी फौज भेजा, 500 लोग से एक अकील का लाल लड़ा, वो बहादुर से के वो खत्म होते जा रहे, खत्म हो जा रहा, और इतने घबरा गए कि भाई 500 के 500 जो है तो खत्म करना, ऊपर से छतों पर से और घरों में से औरतें जो तो पत्थर ही मार, जख्म बेइंतहा खून बह रहा है तो मुस्लिम का, लड़ते चले जा रहे लड़ते चले जा रहे। हाँ, और वासिले जहन्नम कर रहे इब्ने ज़ियाद की फौज के लोगों को। आखिर को उन्होंने सोचा कि ये अब इस बहादुर इंसान को ऐसा लड़कर तो नहीं, एक जैसा हाथी वगैरह को पकड़ने को एक गड़ा किया गया ताकि वो लड़ते हुए आए और वो गड़े में गिर जाए, वो गड़े में गिरने के बाद उनका गिरफ्तार करके जख्मी हालत में बे इंतहा जख्म, कहीं पत्थरों के कहीं तीरों के कहीं तलवारों के खून बह रहा है। ऐसे जाने के बाद आपको कैदी बना के लेके आया, उस हालत में शकी बोलता है कि भाई
अमीर को सलाम नहीं किया। मर बहादुर इंसान, इमाम हुसैन सलाम का मोतमद इंसान होगा, मेरा अमीर वो हुसैन है, तू मेरा अमीर नहीं है। इब्ने ज़ियाद ने फिर सजा सुनाता है कि भाई इनको ले जाओ, हाँ इनका सर कलम करो और इनको जो है तो छत पर से गिरा दो। आपको जब वहां लेके गया गया, खून बह रहा है, आपने एक ही ख्वाहिश की, मुझे 2 रकत नमाज पढ़ना। आपने शुक्राने की नमाज पढ़ी। शुक्राने की नमाज को अदा की और कहा, नमाज की अदाई, अस्सलाम अलैका या अबा अब्दिल्लाह, आपका सलाम करबला तक पहुंच। इमाम हुसैन सलाम को आपकी आप रास्ते में थे, आप तक वो शहादत की खबर पहुंची। आपको शहीद करने के उसके बाद कातिल ने आपका सर को कलम किया, आपकी छत को नीचे गिरा दिया होगा, पैरों में रस्सी बांध के खींचा गया। मौला के मानने वाले, मौला के गुलाम, वो जानते थे कि मौला कायनात के भी गले में रस्सी डाली गई थी। आप भी उसी, आपको किसी किस्म का यानी शहादत के बाद जो कुछ भी आपकी बेहरमती की गई, मगर मुस्लिम तुम उस वक्त नहीं थे जब करबला में इन्हीं लाइनों ने तेरा आका मजलूम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की भी लाश को पामाल कर दिया। आपके बदन अख्तर से कपड़े तक उतार लिए, बेकफन बेगौर कफन जो था आपके लाश को पामाल किया, घोड़ों की नाल बंदी की गई। और इस तरह से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मजलूमियत बहुत अजीम है। ऐ मुस्लिम, तुमको सलाम, उनको हमारा सलाम, आजादारों का सलाम। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि।